DJ Himanshu. DJ Himanshu. साउंड सिस्टम चेकिंग लेवल। डीजे के आगे कोई ना हो, कृपया उचित दूरी बनाए रखें। यहाँ पर उपस्थित सभी भाइयों से मेरा यह निवेदन है कि इस डीजे से दिल के मरीज दूर रहें। नहीं रहोगे तो आपके साथ बहुत बड़ी हानि हो सकती है और इसके जिम्मेदार केवल तुम होंगे। धन्यवाद। DJ Maya. अब हम आपके बीच भयानक बीट चेक करने जा रहे हैं। कृपया सभी भाई इसे ध्यानपूर्वक सुनिएगा। बहुत बढ़िया। अब हम वोकल चेक करते हैं। मेरे पास एक नसीहत है तुम्हारे लिए, गौर से सुनना और याद रखना। उस जंग के बारे में मत सोचो जो तुम जीत नहीं सकते कभी, क्योंकि उस जंग का नतीजा सिर्फ तुम्हारी शर्मिंदगी होगी और कुछ नहीं। Welcome to everybody, this is DJ Maya.